दुनिया के लगभग सभी महत्वपूर्ण कवियों ने माँ को केंद्र में रखकर कभी न कभी कोई न कोई कविता अवश्य लिखी है। माँ को समर्पित इस काव्य पाठ श्रृंखला में मैं कुछ नए पुराने कवियों की माँ को अर्पित कविताओं का पाठ करूंगा। इस क्रम में आज प्रस्तुत है हिंदी की सुपरिचित कवियत्री सोनाली चक्रवर्ती की कविता। उनकी कविता का शीर्षक है महसूस करती हूं तुम्हारी ऊष्मा। मां, नहीं जानती ये अमावस के दिन कब ढलेंगे। अभी भी रक्त धमनियों में महसूस करती हूं तुम्हारे प्यार की ऊष्मा। लेकिन इस सुनसान आसमां की तरह आज सब खाली खाली लग रहा है। मां, नहीं जानती ये अमावस के दिन कब ढलेंगे। अभी भी रक्त धमनियों में महसूस करती हूं तुम्हारे प्यार की ऊष्मा। लेकिन इस सुनसान आसमां की तरह आज सब खाली खाली लग रहा है। याद है मुझे, बचपन में खेलती थी जिस पेड़ के तले, अक्सर उसकी झीनी पत्तियों के पीछे से झांकता था चांद। याद है मुझे बचपन में खेलती थी जिस पेड़ के तले, अक्सर उसकी झीनी पत्तियों के पीछे से झांकता था चांद। आज उस पीले से उदास चांद की बहुत याद आ रही है। मगर तब उन आंख मिचौलियों के बीच जैसे कुछ ख्याल ही नहीं रहता था। लेकिन आज पता नहीं क्यों वो सब याद आ रहा है। याद है मुझे बचपन में खेलती थी जिस पेड़ के तले, अक्सर उसकी झीनी पत्तियों के पीछे से झांकता था चांद। आज उस पीले से उदास चांद की बहुत याद आ रही है। मगर तब उन आंख मिचौलियों के बीच जैसे कुछ ख्याल ही नहीं आता था। लेकिन आज पता नहीं क्यों वो सब याद आ रहा है। तुम्हारी साड़ी के आंचल सा आसमान जब तारों जड़ा हुआ लगता था, और उन दिनों दिल के अनजान कोनों में आकाश गंगा सी चुप्पी फैली होती थी मीलों तक। तुम्हारी साड़ी के आंचल सा आसमान जब तारों से जड़ा हुआ लगता था, और उन दिनों दिल के अनजान कोनों में आकाश गंगा सी चुप्पी फैली होती थी मीलों तक। फिर भी एक निश्चिंतता धरी मुस्कान सहज ही तैरती थी अधरों पर। आह, कैसा अप्रतिम सुख था ना बचपन, कैसा अप्रतिम सुख था ना बचपन। तुम तो अब सब जानती हो ना मां, तुम तो अब सब जानती हो ना मां, कि मैं अब भी निहारती हूं इस निस्तब्धता को, अकेली निष्प्राण। मगर मेरा तुम्हारा नाल से जुड़ा संबंध हर बार न जाने कैसे संचारित कर ही देता है मेरी धमनियों में तुम्हारे शाश्वत प्रेम को। अब तो सब जानती हो ना मां, तुम तो अब सब जानती हो ना मां, कि मैं अब भी निहारती हूं इस निस्तब्धता को, अकेली निष्प्राण। मगर मेरा तुम्हारा नाल से जुड़ा संबंध हर बार न जाने कैसे संचारित कर ही देता है
मेरी धमनियों में तुम्हारे शाश्वत प्रेम को, जो हर पल बहता है मुझ में, तुम्हारी धरोहर बनकर फिर भी मां खोजती हूं सांझ की नीरवता में आज भी यूं ही अकेली तुम्हें। खोजती हूं सांझ की नीरवता में आज भी यूं ही अकेली तुम्हें, क्योंकि जानती हूं धड़कती रहोगी तुम ताउम्र मुझ में, हो भले ही आज आंखों से दूर। क्योंकि जानती हूं धड़कती रहोगी तुम ताउम्र मुझ में, हो भले ही आज आंखों से दूर। तुम तो अब सब जानती हो ना मां, तुम तो अब सब जानती हो ना मां, कैसा अप्रतिम सुख था ना बचपन, कैसा अप्रतिम सुख था ना बचपन। मां को समर्पित कविताओं की काव्यपाठ श्रृंखला में अब आप सुनिए हिंदी की सुपरिचित कवित्री अलका प्रकाश की कविता। उनकी कविता का शीर्षक है सुन रही हो ना मां। मां, ओ मां, सुन रही हो ना, मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है। मां, ओ मां, सुन रही हो ना, मुझे आज तुम्हारी बहुत याद आ रही है। मुझे जिलाया, आंचल की छांव दी और भेज दिया नई दुनिया में संघर्ष करने के लिए। मां, ओ मां, सुन रही हो ना, मुझे तुम्हारी आज बहुत याद आ रही है। मुझे जिलाया, आंचल की छांव दी और भेज दिया नई दुनिया में संघर्ष करने के लिए। कहाँ हो मां, सुन रही हो ना, ये मेरी नहीं सारी बेटियों की पुकार है। कहाँ हो मां, सुन रही हो ना, ये मेरी नहीं सारी बेटियों की पुकार है, जो कह नहीं पाती अच्छी हूं मां के सिवा, जो कह नहीं पाती अच्छी हूं मां के सिवा। कलेजे में धड़कता संताप कहां बता पाती है कोई बेटी। कहां हो मां, सुन रही हो ना, ये मेरी नहीं सारी बेटियों की पुकार है, जो कह नहीं पाती अच्छी हूं मां के सिवा। कलेजे में धड़कता संताप कहां बता पाती है कोई बेटी। मां को रुला नहीं सकती, इसलिए बस इतना ही कहती है अच्छी हूं। मां को रुला नहीं सकती, इसलिए बस इतना ही कहती है अच्छी हूं। और ऐसा कहने में कोई अभूतपूर्व या विलक्षण तो नहीं, ऐसा तो होता ही है। और ऐसा कहने में कुछ अभूतपूर्व या विलक्षण तो नहीं, ऐसा तो होता ही है। पुत्री को कौन रख सका भला ताउम्र, पुत्री को कौन रख सका भला ताउम्र। तुमने तो कहा था अजनबियों से बात न करना, तुमने तो कहा था कि अजनबियों से बात न करना, फिर क्यों भेज दिया इस अनजान शहर और अजनबियों के बीच। तुम डरती थी ना मां, फिर भी तुम डरती थी ना मां, फिर भी। मां, ओ मां, सुन रही हो ना, मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है। ये मेरी नहीं सारी बेटियों की पुकार है, जो कह नहीं पाती अच्छी हूं
माँ के सिवा कलेजे में धड़कता संताप कहाँ बता पाती है कोई बेटी। माँ के सिवा कलेजे में धड़कता संताप कहाँ बता पाती है कोई बेटी। माँ को रुला नहीं सकती, इसलिए बस इतना ही कहती है, अच्छी हूँ, अच्छी हूँ माँ, अच्छी हूँ। माँ को समर्पित कविताओं की कार्यपाठ श्रृंखला में अब आप सुनिए हिंदी की सुपरिचित कवित्री पल्लवी मुखर्जी की कविता। उनकी कविता का शीर्षक है एक माँ लिख रही है। तुम प्रेम लिख रहे हो और एक माँ लिख रही है चूल्हे पर पकी रोटी, क्योंकि सिर्फ एक माँ जानती है भूख की पीड़ा। तुम प्रेम लिख रहे हो और एक माँ लिख रही है चूल्हे पर पकी रोटी, क्योंकि सिर्फ एक माँ जानती है भूख की पीड़ा। तुम्हारी भूख का रहस्य जो तुम्हारी आंतों से गुजरकर मां के हृदय को छलनी करता है। तुम्हारी भूख का रहस्य जो तुम्हारी आंतों से गुजरकर मां के हृदय को छलनी करता है। मां की छलकती आंखों से दूर तुम प्रेम लिखते हो। मां की छलकती आंखों से दूर तुम प्रेम लिखते हो और एक मां लिख रही है चूल्हे पर पकी रोटी, क्योंकि सिर्फ एक मां जानती है भूख की पीड़ा। तुम्हारी भूख का रहस्य जो तुम्हारी आंतों से गुजरकर मां के हृदय को छलनी करता है। मां की छलकती आंखों से दूर तुम प्रेम लिखते हो। प्रेम के लिए तुम्हारे पास खुला आकाश है, पक्षियों की चहचहाट है, फूलों पर मंडराती तितलियां हैं, मंत्रमुग्ध करते चांद सितारे हैं। प्रेम के लिए तुम्हारे पास खुला आकाश है, पक्षियों की चहचहाट है, फूलों पर मंडराती तितलियां हैं, मंत्रमुग्ध करते चांद सितारे हैं। तुमने अपने प्रेम के लिए पृथ्वी के तमाम चित्र अपने हृदय के कैनवस में कैद कर लिए हैं। तुमने अपने प्रेम के लिए पृथ्वी के तमाम चित्र अपने हृदय के कैनवस में कैद कर लिए हैं, पर मां के पास सिर्फ तुम हो। पर मां के पास सिर्फ तुम हो। ठहर जाओ कुछ देर, सुनो, ठहर जाओ कुछ देर, ठहर जाओ कुछ देर, सुनो, ठहर जाओ कुछ देर। मां की छलकती आंखों के आंसू जरा चख कर देखो। आंसुओं के स्वाद का मीठापन तुम्हारे पसीने के नमक को सोख लेगा। मां की छलकती आंखों के आंसू जरा चख कर देखो। आंसुओं के स्वाद का मीठापन तुम्हारे पसीने के नमक को सोख लेगा। मां के पास सिर्फ तुम हो। मां के पास सिर्फ तुम हो। मां की छलकती आंखों से दूर तुम प्रेम लिखते हो। मां की छलकती आंखों से दूर तुम प्रेम लिखते हो और एक मां लिख रही है चूल्हे पर पकी रोटी, क्योंकि सिर्फ एक मां जानती है भूख की पीड़ा, क्योंकि सिर्फ एक मां जानती है भूख की पीड़ा।